हेलो एवरीवन। आज की वीडियो में हम बात करेंगे ग्रिंटा सिरप के बारे में। ग्रिंटा सिरप कितने प्रकार के होते हैं, कौन कौन से आते हैं, क्या क्या इनका यूज होता है, किस प्रकार की खांसी में कौन सा सिरप यूज किया जाता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रिंटस प्लेन सिरप के बारे में। ये रही हमारी ग्रिंटस प्लेन सिरप। इस सिरप के अंदर जो सॉल्ट होते हैं वो ये है। पहला सॉल्ट होता है डेक्स्ट्रोमिथार्फोन हाइड्रोब्रोमाइड, दूसरा क्लोरोफिनारमाइन मिलेट और तीसरा ग्वाइफेनेशिन अमोनियम क्लोराइड। अब ये साल्ट क्या करते हैं? जो डेक्स्ट्रोमिथार्फोन हाइड्रोब्रोमाइड होता है वो कफ को ठीक करने का काम करता है। क्लोरोफिनारमाइन मिलेट का काम होता है एलर्जी को ठीक करना, जैसे इचिंग हो गई, स्नीजिंग या गले में खराश वगैरह आदि को ठीक करने का काम करता है। या सांस लेने में दिक्कत आ रही है उसको ठीक करता है। नेक्स्ट होता है हमारा ग्वाइफेनेशिन, जिसका काम है एयरवेज को क्लीन करना या सांस लेने में दिक्कत हो उसको ठीक करना। नेक्स्ट जो है वो है अमोनियम क्लोराइड। ये बलगम की चिपचिपाहट को कम करता है। अगर हम इसके डोज की बात करें तो इसकी डोज होती है 5 से 10 ml, दिन में 2 से 3 बार। ये होती है एडल्ट डोज 12 साल से ऊपर। अब हम इसके यूज तो समझ गए होंगे। जैसे किसी पेशेंट को बार बार खांसी के साथ बलगम आ रहा हो, या नाक से या आँख से पानी आ रहा हो, या बार बार छींक आ रही हो, इन सभी में इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट सिर्फ है हमारे ग्रिंटस पीडियाट्रिक्स। इसके अंदर जो सॉल्ट होते हैं वो है क्लोरोफिनारमाइन। इसका काम होता है एलर्जी को ठीक करना। नेक्स्ट होता है पैरासीटामोल। पैरासीटामोल तो आप सभी जानते हैं। पैरासीटामोल फीवर को रिड्यूस करने का काम करता है। जैसे हल्का फीवर हो तो उसको कम करने का काम करता है। नेक्स्ट होता है फिनाइलएफ्रिन, जो कि बदनाक ठंड को ठीक करता है। इसका यूज इसके साल्ट से पता चल गया होगा, जैसे सर्दी जुकाम, हल्का बुखार, आँख नाक से पानी या बार बार छींक आना, इन सभी में इसका यूज किया जाता है। अगर इसकी डोज की बात करें तो इसकी डोज होती है 12 साल से ऊपर वालों के लिए 5 से 10 ml, दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। नेक्स्ट सिर्फ है हमारा ग्रिंटस डीएक्स। इसमें जो साल्ट होते हैं वो है डेक्स्ट्रोमिथार्फोन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरोफिनारमाइन मिलेट। अब इसकी यूज की बात करें तो इसका यूज किया जाता है सूखी खांसी को ठीक करने में, नाक आँख से पानी आ रहा हो या बार बार छींक आ रही हो, इन सभी को ठीक करने में इसका यूज किया जाता है। अगर इसकी डोज की बात करें तो इसकी डोज होती है 5 से 10 ml, दिन में 2 से 3 बार। नेक्स्ट सिरप है हमारा ग्रिंटस एल। इस सिरप का यूज किया जाता है सूखी खांसी में, जिसके अंदर साल्ट होता है लिवोक्लोपेरेस्टाइन फेंडिजोइट, जिसका काम होता है सूखी खांसी को ठीक करना। इसकी डोज होती है 5 से 10 ml, दिन में 2 से 3 बार, 10-12 साल से ऊपर वालों के लिए। नेक्स्ट सिरप है हमारा ग्रिंटस एलएस। इसके अंदर जो साल्ट होते हैं वो है लिवोसाल्बुटामोल सल्फेट। ये काम करेगा अगर आपको सांस लेने में दिक्कत है और एयरवेज को क्लीन करेगा। और दूसरा साल्ट होता है इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, जो कि बलगम को पतला करेगा, जिससे बलगम पतला होकर बाहर आ जाएगा। और तीसरा साल्ट है गुआइफेनेसिन, जो कि बलगम की चिपचिपाहट को कम करता है। इस सिरप का मेनली यूज़ बलगम वाली खांसी में होता है। अगर इसकी डोज की बात करें तो इसकी डोज होती है 5 से 10 ml, दिन में 2 से 3 बार। नेक्स्ट सिरप होता है हमारा ग्रिंटस बीएम, जिसके अंदर सोल्ट है टर्बुटालाइन सल्फेट और ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, जिसका यूज गीली खांसी में किया जाता है। मेनली इसका यूज गीली खांसी और सांस लेने में दिक्कत हो तब किया जाता है। अगर इसकी डोज की बात करें तो इसकी डोज होती है 5 से 10 ml,
दिन में 2 से 3 बार। इस वीडियो में मैंने जो भी डोज बताई है वो सभी एडल्ट डोज है, ये बात आपको ध्यान रहे, न कि चाइल्ड डोज। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो समझ में आ गई होगी। थैंक यू।